Hey everyone, welcome to SPLP. Let's talk about Bhumi Pednekar. That is she trying to be the next Priyanka Chopra? See, 2023 में ना कई सारे interviews Bhumi के circulate हुए हैं. And not because लोगों को वो impactful लग रहा था. पर reason ये था that people felt as if जहाँ पे issue नहीं था ना, वो conversations को भी unnecessarily Bhumi misogynistic ऐसे tags दे रही थी. And she kept on saying that ये जो सोच है ना, वो बदलनी चाहिए. अभी बीच में प्रियंका चोपड़ा के साथ भी एक इंटरव्यू Bhumi का देखने मिला था, जो circulate काफी ज्यादा हुआ, जहाँ पे she was seen saying, Many a times I am asked to keep quiet, or they call me difficult, or they call me too opinionated, you know, ye hamesha message wali cheeze hi karegi, you know, she's an activist, she has way too much activism, it makes people uncomfortable. Did you go through it? Ye clip ke baad na aur bhi zyada Bhumi ke way of speaking ko Priyanka se relate kiya gaya. Comments like, Bhumi stop being PC light in front of her at least. Adidas and Abibas. Difficult, since when did Bhumi sound like that? You were called to keep quiet because many a times you weren't making sense. Her fake accent just because she is sitting in front of PC. Excuse me, since when Bhumi became activist? And whatever bubble she mentioned. Puma and Pama, difference between real and wannabes. Priyanka is classy and does believe in what she sees and doesn't need adjectives to prove what she is. And कई ऐसे कमेंट्स थे जहाँ पे ये बोला जा रहा था कि भूमि जो है वो प्रियंका का एक वर्जन बनने का ट्राई कर रही है. इसी तरह थैंक यू फॉर कमिंग फिल्म के दौरान भी ना एक स्टेटमेंट भूमि ने दिया था जो बिल्कुल भी सेंसिबल नहीं लग रहा था. Misogyny is just felt on so many levels. Trailer of the film came out. Somebody that is very close to me, they told me, yeah, but क्या कर रहे हो आप लोग ट्रेलर में? आप लोग सिर्फ दारू पी रहे हो, डांस कर रहे हो. हाँ तो सब्सटेंस क्या है? तो मैंने कहा मैं दारू पीती हूँ, मैं डांस करती हूँ, मैं पार्टी करती हूँ, मतलब मुझमें सब्सटेंस नहीं है. This is the exact narrative that we have to change. यहाँ पे for no reason she tried to prove कि कैसे वो question appropriate नहीं था and that was not okay. And ये thinking बिल्कुल भी correct नहीं है, ये बदलनी चाहिए. जबकि ये जो answer था it was very weird. आज के वक्त में आपके फिल्म में क्या हो रहा है apart from drinking? फिल्म किस बारे में है ये पूछना भी गलत हो गया है. फिर लोग किस बेसिस पे फिल्म देखने जाएंगे? एनीवेज ये जो भी स्टेटमेंट था ये देखने के बाद ना प्रियंका चोपड़ा का एक इंटरव्यू याद आया, जहाँ पे शी टॉक्स अबाउट इक्वालिटी कि हाउ शी कैन बी अ मदर सीईओ रन अ कंपनी एंड नो वन शुड क्वेश्चन हर फॉर दैट बिकॉज फिजियोलॉजिकली मेन एंड वुमेन आर डिफरेंट सर. देयर इज नो डिबेट अबाउट इट. इक्वालिटी इज नॉट अबाउट फिजिक्स. ओह माय गॉड, दिस इज सो बेसिक, वी हैव टू गेट इनटू इट. ओके, व्हेन वी टॉक अबाउट इक्वालिटी एंड अपॉर्चुनिटी, we talk about cerebral opportunity. We are not saying I want to be able to be 200 pounds like a man and beat the shit out of somebody else. We're not saying that. We're saying you get the ability to get the job, to be the CEO, and nobody questions when you're driven at 50 and have three children how you're managing it all. Don't question me. That's what I'm saying. I can be a CEO and a mother. And no doubt Priyanka ka ye jo answer tha, that was great. And Bhumi jab thank you for coming film ke promotions ke dauran interviews de rahi thi na, us waqt those ke words alag the. पर काफी बार भूमि का जो स्टाइल था ना वो काफी प्रियंका से मिलता जुलता देखने मिला. इस वजह से प्रियंका का वो इंटरव्यू मैंने आपको दिखाया. सी, भूमि ने ही एक्सेप्ट किया है दैट शी अडोर्स प्रियंका चोपड़ा एंड पॉसिबिलिटी है कि वो आइडियलाइज करती होगी प्रियंका चोपड़ा को, जिस वजह से इतना सिमिलैरिटी देखने मिल रहा है. किससे इंस्पायर्ड होना इसमें कुछ गलत नहीं है एंड इसमें कोई डाउट नहीं है कि बॉलीवुड में 2000 के बाद जो भी एक्ट्रेस ने डेब्यू किया है वो पूरे लॉट में से प्रियंका चोपड़ा ही एक ऐसी एक्ट्रेस है जिसका प्रेजेंस इंटरव्यू में इतना इम्पैक्टफुल होता है कि उनकी बातें सुनने के बाद गूस बम्स आते हैं. वो एक अलग ही लेवल पे है, ना सिर्फ बॉलीवुड इंटरव्यूज में पर इंटरनेशनल फोरम्स में भी. शी हैज डन एन अमेजिंग जॉब एंड सेम वे से वो होल्ड आलिया भट्ट, दीपिका पादुकोण, करीना कपूर, सोनम कपूर किस में भी देखने नहीं मिला है. दीपिका एंड आलिया के हॉलीवुड इंटरव्यूज देख लेना, आपको क्लियरली वो डिफरेंस दिख जाएगा. तो प्रियंका चोपड़ा ना एक अलग ही जोन में है, वो जब बात करती है लोग सुनते हैं. एंड मे बी Bhumi वॉन्ट्स टू हैव दैट ऑरा एंड वॉन्ट्स टू मेक सच इम्पैक्टफुल स्टेटमेंट्स वाया इंटरव्यूज. जैसे इनिशियली आलिया भट्ट की बातें सुन के लोग बोलते थे कि वो करीना कपूर को काफी ज्यादा इनैक्ट करती है एंड इतना ज्यादा सिमिलैरिटी इसलिए दिखता था बिकॉज आलिया काफी इंस्पायर्ड थी करीना ने जो भी कैरेक्टर्स फिल्म में प्ले किए हैं उससे. पर ये भी फैक्ट को डिनाई नहीं किया जा सकता दैट Bhumi Pednekar का जो बोलने का अंदाज है ना, दैट इज वेरी इंप्रेसिव. हियर आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द स्टेटमेंट्स दैट शी मेक्स, आई एम टॉकिंग अबाउट हर स्टाइल, द वे शी स्पीक्स, दैट इज समथिंग जो अटेंशन ग्रैब करता है. उसमें कहीं ना कहीं वो पोटेंशियल, वो क्वालिटी है दैट शी कैन अटेन अ लेवल जो प्रियंका ने अटेन किया है. पर प्रॉब्लम विद Bhumi इज कि वो हर इंटरव्यू में चाहे क्वेश्चन एक फेमिनिज्म वाले इशू से रिलेट होता हो या ना हो, पर किसी ना किसी वे से वो अपने आंसर को उससे रिलेट करेगी या मिसोजिनी वाले कोई इशू से रिलेट कर देगी. ऐसी चीजें वो बोलने की कोशिश करती जिस वजह से एट टाइम्स वो काफी लेम हो जाता है.
बिकॉज सवाल कुछ और था एंड जवाब वो कुछ और देती है. सिंपल चीजों में भी वो इश्यूज ढूंढती है. An orgasm is also extremely empowering. It helps you connect with yourself. It helps you understand what you like, what you don't like, and it gives you courage to speak out. And maybe Bhumi ये deliberately कर रही होगी. शायद उसे लग रहा होगा कि ऐसा करके impact वो create कर सकती है. पर audience dumb नहीं है. अगर कोई चीज प्रिटेंशियस है वो उन्हें समझ आती है. एंड प्रियंका के केस में ना वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं करती. उसके सारे कॉन्वर्सेशन इतने हैवी नहीं होते. शी नोज दिस कि क्या कहाँ पे बोलना है एंड किस प्लेटफॉर्म पे बोलना है. इसी वजह से उसके चिल्ड फन वाले इंटरव्यूज भी मजेदार होते हैं. देन अगर वो कोई कॉज के लिए जा रही है तो वहां पे भी कम वर्ड्स में शी मेक्स अ पॉइंट. शी कीप्स इट सिंपल येट इम्पैक्टफुल. पर भूमि इसका उल्टा करती है. जहाँ पे इशू है ही नहीं, कोई मिसोजिनिस्टिक वे से बिहेव कर ही नहीं रहा, वो भी चीज को शी विल मेक प्रॉब्लमैटिक. समझो कि इसने थैंक यू फॉर कमिंग फिल्म के बाद उसको फीडबैक दिया रहेगा, कह रहे फिल्म देख के इतना मजा नहीं आया, कहानी इतनी स्ट्रांग नहीं थी. तो ये सिंपल फीडबैक को भी ओवर एनालाइज करने की वजह से शी में स्टार्ट सेइंग कि हाँ ये थिंकिंग चेंज करने की जरूरत है. मैसेज वाली फिल्म है इस वजह से तुमको मजा नहीं आया, फीमेल फोकस्ड फिल्म है इसलिए तुम्हें मजा नहीं आया. जबकि दैट इज नॉट द पॉइंट, कहानी के बारे में यहाँ पे बात हो रहा था. बट शी विल ट्राई टू मेक इट अबाउट फेमिनिज्म, फेमिनिस्ट एजेंडा और समथिंग एल्स. एंड इस वजह से शी इज गेटिंग ट्रोल्ड. सी आई एम नॉट अगेंस्ट फेमिनिज्म एंड इट्स आइडियोलॉजीज. इसके बारे में पहले भी वी हैव डिस्कस्ड कि कैसे बॉलीवुड की वजह से ये जो वर्ड है उसको नेगेटिव लाइमलाइट में पोर्ट्रे किया जाता है, बिकॉज ये लोग इसको काफी गलत वे से डिफाइन करते हैं. एंड इन केस कॉन्वर्सेशन किसी और चीज के बारे में हो रहा है एंड वहां पे भी अगर आप एक ही एजेंडा पुश करते जाओगे तो काफी मोनोटोनस वो लगता है. जैसे स्वरा भास्कर के साथ हुआ था, लोग उससे फेड अप इसलिए हुए थे बिकॉज अननेसेसरली ऐसी गलत चीजों को वुमन एम्पावरमेंट के साथ जोड़ा जा रहा था. एट टाइम्स वो काफी सेंसलेस आर्ग्यूमेंट्स देती, इवन पॉलिटिकल डिस्कशन एंड डिबेट्स में भी वो घुस जाती विदाउट इवन रीडिंग द ड्राफ्ट. एंड लोग इवेंचुअली उसके ये बिहेवियर से ना ऊब गए थे. यहाँ पे भूमि इज नॉट एज बैड एज स्वरा, एक्चुअली शी इज एक्सलेंट. जस्ट दैट अभी रिसेंट कुछ वक्त से ना उसके जो इंटरेक्शन है वो काफी फोर्स लग रहा है, एज इफ वो एक स्पेसिफिक नरेशन पुश करने का ट्राई कर रही है जो वो पहले नहीं करती थी. इसी वजह से भूमि को अप्रिशिएट किया गया है फॉर हर ऑथेंटिसिटी एंड जो फिल्म्स उसने किए हैं उसके लिए. जस्ट ये साल में ही एक सडन पर्सनैलिटी चेंज भूमि में देखने मिल रहा है. एंड डाउन द लाइन दिस मे वर्क फॉर हर, ओनली इफ वो इतना ज्यादा फोर्सफुल एंड ओवरडू ना लगे तो. एंड भूमि की फिल्मों का भी चॉइस ना इनिशियली काफी अच्छा था. दम लगा के आयशा, इसके लिए लिटरली उसने काफी ज्यादा वेट पुट ऑन किया था. देन टॉयलेट एक प्रेम का था. उसकी फिल्मों का जो सिलेक्शन रहा है वो अलग एंड इम्प्रेसिव रहा है. बट ड्यूरिंग दिस जर्नी मे बी किसने उसको ये एडवाइस दिया होगा दैट हमेशा मैसेजेस वाले फिल्म करोगे तो कैटेगराइज हो जाओगे. इस वजह से बीच बीच में थोड़े कमर्शियल फिल्म्स भी करो, पति पत्नी वो थैंक यू फॉर कमिंग टाइप की फिल्में. एंड बॉलीवुड में ये होता है, लोगों को कैटेगराइज किया जाता है. कोंकणा सेन शर्मा, राधिका आप्टे, इनके साथ ये सब हो चुका है. तो शायद इसी वजह से भूमि ने एक्सपेरिमेंट करते हुए कुछ अलग टाइप की फिल्म साइन की होगी. स्टिल फिल्में चुनने के मामले में ना शी हैज डन वेल. एंड बॉलीवुड एक ऐसा प्लेस है जहाँ इफ यू हैव कनेक्शंस देन कई फिल्में आपको ऑफर होती है एंड यू हैव द प्रिविलेज टू से नो टू सर्टेन प्रोजेक्ट्स एंड चूज फ्रॉम द होल लॉट. आप थोड़े पिकी हो सकते हो पर ये प्रिविलेज सारे एक्टर्स के पास नहीं होता. तो दैट इज फाइन, ये भी बोला नहीं जा सकता एक्टर्स को कि अरे ये टाइप की फिल्में मत करो. जो प्रोजेक्ट्स मिल रहे हैं वो उन्हें करना पड़ेगा. पर थैंक यू फॉर कमिंग फिल्म के बाद से जो कंपैरिजन हो रहा है प्रियंका एंड भूमि पेडनेकर का वो पूरी तरह से बेसलेस नहीं है, काफी ज्यादा सिमिलैरिटी है. इससे अगर आप इंस्पायर्ड होते हो हैवीली तो इट इज नॉर्मल टू शोकेस द सेम ट्रीट्स. ऑल्सो भूमि के केस में ये चीज ना एफर्टलेस नहीं लग रही. सो यहाँ दैट्स इट फॉर दिस वीडियो. डू लेट मी नो कि भूमि के इंटरव्यूज के बारे में आपका क्या कहना है. एंड इफ यू वांट यू कैन फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा. और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें और ऐसे और अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें. थैंक यू.